Sir, I thank you for giving me this opportunity to talk on such an important subject, which deals with the health care of the people. Reforms in the field of medical education, so as to give the push to the goal of quality health coverage to the citizen of India, has been one of the major pillars of NDA government led by our beloved Prime Minister Narendra Modi ji. Keeping the spirit alive and to fulfill yet another promise of the government, the Union Cabinet chaired by the Prime Minister Sri Narendra Modi has approved the Indian Medical Council Amendment Bill 2019 to replace the Indian Medical Council Amendment Second Ordinance 2019. Through an Act of Parliament, the bill will be introduced in ensuing the session. The move will ensure transparency, accountability and quality in the governance of medical education in the country. And the impact is going to create. The new bill provides the supersession of MCI for a period of 2 years with the effect of 26 September 2018. During this period, the Board of Governors shall exercise the power and function of MCI as assigned under the IMC Act 1953. The number of members in the Board of Governors will be increased from existing 7 to 12. Because the Ministry of Health and Family Welfare had come across certain arbitrary actions by MCI in disregard to the provision of IMC Act 1956 and the regulations made thereunder. Further, the oversight committee constituted by the Honorable Supreme Court to oversee functioning of MCI had also cited the instances of non-compliance of their instructions, and subsequently all members of the oversight committee tendered their resignation. And that's why the government had no option to bring this bill. Sir, yesterday all of us, we celebrated Doctor's Day. I'm a member of medical fraternity. I'm an oncosurgeon. I am running cancer hospital और 25 साल से मैं स्वास्थ्य सेवा दे रहा हूं. मैंने गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भी देखे एज ए मेडिकल स्टूडेंट, एज ए रेसिडेंट, और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की भी फंक्शनिंग देखी है. मैं अभिनंदन करना चाहता हूं हमारे प्रधानमंत्री जी का, पूर्व पब्लिक हेल्थ मिनिस्टर आदरणीय नड्डा जी का और हर्षवर्धन जी का. हम पूरे देश में जितने भी मेडिकल फैटर्निटी के मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हो, कंसल्टेंट्स हो, हम सब ने मेडिकल एजुकेशन के रिफॉर्म्स के लिए कभी ना कभी कुछ बात रखी है. मैं सांसद बनने के पहले भी जहां जहां मुझे फोरम मिला, हमारे मंत्री जी ने बराबर कहा, जो परसेप्शन है मेडिकल कम्युनिटी के मन में एमसीआई के बारे में, कोई गलत नहीं है. और इसलिए आज ये जो बिल आया है उसके समर्थन में मैं खड़ा हूं. द इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट 1956 वाज एनेक्टेड टू प्रोवाइड फॉर द रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया and the maintenance of medical register for India and for matters connected therewith. The main function of the MCI Medical Council of India is to make recommendation to the central government in matter of recognition required to obtain such qualification, inspection of examination and maintenance of register of medical practitioners. We also expect MCI for the maintenance of uniform standards of medical education, both undergraduate and postgraduate. Recommendation for recognition, de-recognition of medical qualification of medical institutions of India
and permanent registration and provisional registration of doctors with recognized medical faculty. सर यहीं पे बात शुरू होती है भ्रष्टाचार की. MCI which सपोज टू रेगुलेट एंड मॉनिटर द मेडिकल प्रोफेशन फ्रॉम ग्रांटिंग अप्रूवल फॉर सेटिंग अप मेडिकल कॉलेज टू एलोकेटिंग द सीट्स, यहीं पे भ्रष्टाचार होता है. क्योंकि हमारे देश में कुल 460 मेडिकल कॉलेजेस है, उसमें से आधे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस है. प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को जब परमिशन ग्रांट देनी होती है या नंबर ऑफ सीट्स ग्रांट देनी होती है, और यहीं पे भ्रष्टाचार शुरू होता है. कुछ मेडिकल प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अच्छे हैं, जो हम उनसे अपेक्षा करते हैं उस प्रकार की शिक्षा वहां से आती है और अच्छे डॉक्टर्स भी वहां से निकलते हैं. लेकिन ज्यादातर मेडिकल कॉलेजेस मैंने ऐसे देखे, मेरा संसदीय क्षेत्र धुले है, डिस्ट्रिक्ट प्लेस है, वहां दो मेडिकल कॉलेजेस है, एक प्राइवेट और एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, और दोनों मेडिकल कॉलेज मैंने बड़े अच्छी तरह से देखी है वहां पे क्या होता है. तो बड़ा दुख होता है जब प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को अंडर ग्रेजुएट के 150 सीट दी जाती है, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को पोस्ट ग्रेजुएट के 100 सीट दिए जाते, लेकिन जो सरकारी अस्पताल है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, इंस्पाइट ऑफ गुड नंबर ऑफ पेशेंट्स, इंस्पाइट ऑफ गुड एक्सपीरियंस देयर इन द हॉस्पिटल, वहां पे अंडर ग्रेजुएट सिर्फ 50 सीट्स. 30 साल हो गए पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स के लिए हम झगड़ रहे, वहां पे मिल नहीं रहे. और जिस प्राइवेट कॉलेज को 100 के ऊपर पोस्ट ग्रेजुएट सीट दी जाते, वहां पे क्या रियलिटी मालूम है आपको? आपके माध्यम से, सदन से बताना चाहता हूं, सिर्फ बिल्डिंगें हैं. आप सर्जिकल वार्ड देखेंगे, 3 और 4 से ज्यादा पेशेंट्स नहीं है. मेडिकल वार्ड देखेंगे, वहां पे पेशेंट्स नहीं है. मेडिकल स्टूडेंट को टीचिंग के लिए फैकल्टीज नहीं है. महीने में 1-2 ऑपरेशन होते हैं. आप मुझे बताइए, अगर 2-2 करोड़ रुपए अगर पीजी सीट्स को पेरेंट्स देते हैं, उनके बच्चे वहां पे एडमिशन्स लेते हैं, वहां पे टीचिंग के लिए फैकल्टी नहीं है, पेशेंट्स नहीं है, ऑपरेशंस होते नहीं हैं, तो मुझे बताइए ऐसे मेडिकल कॉलेज में कोई स्टूडेंट MBBS के एडमिशन लेता है, PG के एडमिशन लेता है, शायद उसे डिग्री मिल भी जाए, लेकिन जब वो बाहर आएगा किस तरह की प्रैक्टिस करेंगे? यही मेरा सवाल है. क्योंकि कहते हैं ना, बोए पेड़ बबूर का तो अमवा कहां से आए? अगर ऐसे मेडिकल कॉलेज को परमिशन दी जाती है और पोस्ट ग्रेजुएट सीटें मिलती है, यही आपत्ति है हमारी. और ऐसी कोई एक कॉलेज नहीं है, काफी कॉलेजेस हैं. क्योंकि 1970 के बाद प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को परमिशन दे, और हमारे महाराष्ट्र में, नाउ प्लीज कंक्लूड सर, मुझे 10 मिनट दिए गए हो गए हैं, या मैं देख रहा हूं बड़ी, आप कीजिए, कंक्लूड कीजिए. तो मैं यही कहना चाहता हूं, जब परमिशन की बात आती है तो मैसिव मेनी चेंजेस हैंड इन द ग्रांटिंग द अप्रूवल फॉर सेटिंग द मेडिकल कॉलेज, और यही बात हमने पार्लियामेंट्री रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी में उठाई थी. 2016 की पार्लियामेंट्री रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी का मैं सदस्य था, हमारे जयसवाल साहब भी थे. हम काफी डिलिब्रेशन के, काफी मीटिंग ये ले, और तभी जाके ये सब रिकमेंडेशन हुई.
The working of the said council has been under scrutiny since long time, and the same was examined by the various expert bodies, including department related Parliamentary Standing Committee on Health and Family Welfare, which in its 92nd report in March 2016 severely indicted the said council, and the committee recommended the government should bring new revamp and regulatory system of medical education and medical practice and reforms of the Medical Council of India. The composition, agar a recommendation sahi maine mein implement ho, to mujhe lagta hai jo hum chahte hai MCI badal ke ye jo nayi vyavastha khadi karna chahte hai to hum usme kamyab ho jayenge. Bolna to bahut hai Sriman, mujhe aur 5 minute dijiye. सरकार का अभिनंदन करना चाहता हूं. आई थैंक गवर्नमेंट. समय सीमित है, इसका उत्तर भी है. दो मिनट सर. आई थैंक गवर्नमेंट विच हैज टेकन मेनी पॉलिसी इनिशिएटिव लाइक इट रिकमेंड द स्ट्रेंथनिंग ऑफ एग्जिस्टिंग मेडिकल कॉलेज एंड कन्वर्टिंग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स टू न्यू मेडिकल कॉलेजेस टू इंक्रीज द नंबर ऑफ डॉक्टर्स एंड स्पेशलिस्ट इन द स्टेट विद लार्ज ह्यूमन रिसोर्स डिफिसिट. The policy recognizes the need to increase the postgraduate seats. The policy supports expanding the number of AIIMS like centers for the continuous flow of faculty for medical colleges and biomedical. Akhri 2 minutes, sir. Main adarniya Harshvardhan ji se ek sujhav dena chahta hu. Hamare jo sarkari aspatal hai, mujhe lagta hai चाहे वहां इंफ्रास्ट्रक्चर कितनी हो नहीं हो, लेकिन हम एज ए मेडिकल स्टूडेंट हमें अनुभव मिलता है वार्ड में. और आज हमारी जितने भी टीचिंग इंस्टीट्यूशंस है, जितने भी सरकारी अस्पताल है, वहां पे अलग अलग तरह के मरीज भारी मात्रा में होते हैं. और हमारे मेडिकल स्टूडेंट्स को एक्सपीरियंस का जो सही ठिकाना है वार्ड से, और हमें अच्छी तरह से एक्सपीरियंस मिलते हैं. और आप देखेंगे सरकारी अस्पताल में जिन्होंने एक्सपीरियंस लिया है, जैसे एम्स है, केएम है, बड़े बड़े अस्पताल है सरकारी, वो डॉक्टर एक्सपीरियंस में दुनिया में कहीं भी कमी नहीं रहती है. मेरा दावा है हमारे सर्जिकल एक्सपर्टाइज हो और मेडिकल एक्सपर्टाइज हो, दुनिया के किसी भी डॉक्टर से हमारे देश के डॉक्टर अव्वल है. और एक मैं सुझाव देना चाहता हूं, हमारे फैकल्टीज की कमी जो है ना, उसका कारण ये है, हम जब एमबीबीएस पास होते, पोस्ट ग्रेजुएट पास होते, तो एक्सपीरियंस के लिए लेक्चरर की नौकरी के लिए अप्लाई करते, और टीचिंग एक्सपीरियंस के लिए 5 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस होना आवश्यक होता है, तभी जाके वो फैकल्टी रिकग्नाइज होती है. अब एज ए मेडिकल स्टूडेंट आफ्टर पासिंग द पीजी आई अप्लाई फॉर द लेक्चरर्स पोस्ट. मेरा एक ही उद्देश्य रहता है कि 2 साल का एक्सपीरियंस ले और प्राइवेट प्रैक्टिस में चला जाता हूं. तो उसमें फैकल्टीज मिलती नहीं है, तो मेरा निवेदन है हेल्थ मिनिस्टर जी से, श्री दानिश अली, एक कंपल्सरी करें कि 5 साल तक कोई भी लेक्चरर रिजाइन नहीं करे, ताकि हमारे फैकल्टी डिफिशियंसी उसमें हो जाए. Thank you.